तो फिर जहाज़ का मामला है क्या? ये लेने क्या गया वहाँ स्विट्ज़रलैंड के करीब? ये जहाज़ उड़कर ऑस्ट्रिया वियना के अंदर पार्क क्यों रहा 7 से 8 दिन? ये मामला सारे का सारा क्या है? आने वाले दिनों में हो सकता है इसके ऊपर कहीं न कहीं से कोई सबूत आएँ, कोई ना कोई बात आए। लेकिन ये तय है कि शरीफ ख़ानदान ने पिछले 48 घंटे जो उनके ऊपर सोशल मीडिया पर प्रेशर पड़ा, उसको सस्टेन किया तावक्त है कि जहाज़ पाकिस्तान के करीब पहुंच गया ताकि लैंड कर जाए और उसके बाद तमाम सबूत अपनी मर्ज़ी के सामने रख सकें। यही जवाब कल, परसों या उससे पहले भी दिए जा सकते थे, लेकिन नहीं दिए गए ताकि बात को घुमा सकें और एक दफ़ा फिर ये कहें ये फ़ेक न्यूज़ है जी। अब क्या 13 अरब का जहाज़ फ़ेक न्यूज़ है? क्या उसके अंदर जो पायलट्स हैं जिनकी 32,000 और 38,000 डॉलर तनख्वाह है वो फ़ेक न्यूज़ है? क्या उनकी सालाना तनख्वाह 20 करोड़ से ज़्यादा नहीं बनती? क्या ये फ़ेक न्यूज़ है? क्या गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने अगले 5-6 महीने के लिए इस जहाज़ के लिए 86 करोड़ रुपया ये सप्लीमेंट्री ग्रांट पास नहीं की? क्या ये फ़ेक न्यूज़ है? क्या जहाज़ लाहौर से टेक ऑफ करके लाहौर में नहीं उतरता रहा, किसी और शहर नहीं जाता रहा? क्या ये फ़ेक न्यूज़ है? तो ये तमाम चीज़ें जो हैं इस पर पंजाब गवर्नमेंट को जवाब देना पड़ेगा। अब लेगेसी मीडिया नहीं है, सोशल मीडिया है, लोग सवाल पूछेंगे और ये नहीं हो सकता कि आप आवाम के पैसों के ऊपर जेट भी जो हैं वो चलाएं और उसके बाद आवाम को जवाब भी ना दें, बल्कि धमकियां दें कि आपको जेल ले जाएंगे, आपके ऊपर पर्चे करवा देंगे, आपको जेलों में डालेंगे। ये काम शायद अब ज़्यादा देर ना चले। जहाज़ की जो जीपीएस लोकेशन है वो बता रही है कि इतने तमाम दिन ये जहाज़ जो है वो वीआईपी हैंगर के अंदर वहाँ पर पार्क रहा है। अब एक तो ये लोकेशन सामने आ गई, फिर वहाँ पर जेट एविएशन का एक सेटअप ज़रूर है जो जहाज़ों की मेंटेनेंस करता है। तमाम जो यूरोप के बड़े एयरपोर्ट्स हैं वहाँ पर ऐसी फैसिलिटीज़ हैं, वहाँ पर भी है ज़ाहिर है। लेकिन जेट एविएशन तो सऊदी अरब में भी है जहाँ पर अभी शहबाज शरीफ तशरीफ़ लेकर गए हैं, वहाँ भी मेंटेनेंस हो सकती है। सिंगापुर में भी है, वहाँ भी हो सकती है क्योंकि वो ज़्यादा करीब हैं। इतनी दूर जाने का मकसद क्या था? और वो भी स्विट्ज़रलैंड के बिल्कुल करीब, और फिर वीआईपी हैंगर के अंदर ये जहाज़ जो है वो पार्क है। फिर अब मैंने आपको कहा ना कि सोशल मीडिया जो है वो इनके लिए अजाब बना हुआ है, तो जाहिर है मेंटेनेंस का रिकॉर्ड भी सामने आ गया। जहाज़ यहाँ जहाँ पर पार्क रहा वो भी अब लोग सामने रख रहे हैं और अभी तक ये तो कहते हैं कि जुनैद सफ्दर नहीं गए, तो फिर जहाज़ क्या लेने गया, इस चीज़ का जवाब नहीं देते। सूरत हाल में फिर कौन गया? बाकी तो कोई बंदा नज़र नहीं आ रहा। आर्मी चीफ के पास अपना जहाज़ है, इससे महंगा जहाज़ है। अब अली डार ले गए हैं जो इनके बहनोई हैं और इनकी बहन, उनका हमें नहीं पता, हो सकता वो भी लाहौर में ही हूँ। तो फिर ये मामला है क्या? क्योंकि मेंटेनेंस का तो रिकॉर्ड दिखाता है, जहाज़ को मेंटेनेंस तो चाहिए नहीं, नया नया जहाज़ है। फिर जहाज़ की पार्किंग के बारे में क्लेम किया जा रहा है कि वो वीआईपी हैंगर में पार्क हुआ, वो मेंटेनेंस की तरफ नहीं गया। फिर जो जेट एविएशन है वो सऊदी अरब में या दूसरी जगहों पर भी है, वहाँ से करवाया जा सकता था। जहाज़ भी नया, अभी उसे ज़रूरत नहीं थी। तो फिर जहाज़ का मामला है क्या? ये लेने क्या गया वहाँ स्विट्ज़रलैंड के करीब? ये जहाज़ उड़कर ऑस्ट्रिया वियना के अंदर पार्क क्यों रहा 7 से 8 दिन? ये मामला सारे का सारा क्या है? आने वाले दिनों में हो सकता है इसके ऊपर कहीं ना कहीं से कोई सबूत आए, कोई ना कोई बात आए। लेकिन ये तय है कि शरीफ ख़ानदान ने पिछले 48 घंटे जो उनके ऊपर सोशल मीडिया पर प्रेशर पड़ा, उसको सस्टेन किया तावक्त है कि जहाज़ पाकिस्तान के करीब पहुंच गया ताकि लैंड कर जाए और उसके बाद तमाम सबूत अपनी मर्ज़ी के सामने रख सकें। यही जवाब कल, परसों या उससे पहले भी दिए जा सकते थे, लेकिन नहीं दिए गए ताकि बात को घुमा सकें और एक दफ़ा फिर ये कहें ये फ़ेक न्यूज़ है जी। अब क्या 13 अरब का जहाज़ फ़ेक न्यूज़ है? क्या उसके अंदर जो पायलट्स हैं जिनकी 32,000 और 38,000 डॉलर तनख्वाह है वो फ़ेक न्यूज़ है? क्या उनकी सालाना तनख्वाह 20 करोड़ से ज़्यादा नहीं बनती? क्या ये फ़ेक न्यूज़ है? क्या गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने अगले 5-6 महीने के लिए इस जहाज़ के लिए 86 करोड़ रुपया ये सप्लीमेंट्री ग्रांट पास नहीं की? क्या ये फ़ेक न्यूज़ है? क्या जहाज़ लाहौर से टेक ऑफ करके लाहौर में नहीं उतरता रहा, किसी और शहर नहीं जाता रहा? क्या ये फ़ेक न्यूज़ है? तो ये तमाम चीज़ें जो हैं इस पर पंजाब गवर्नमेंट को जवाब देना पड़ेगा। अब लेगेसी मीडिया नहीं है, सोशल मीडिया है, लोग सवाल पूछेंगे और ये नहीं हो सकता कि आप आवाम के पैसों के ऊपर जेट भी जो हैं वो चलाएं और उसके बाद आवाम को जवाब भी ना दें, बल्कि धमकियां दें कि आपको जेल ले जाएंगे, आपके ऊपर पर्चे करवा देंगे, आपको जेलों में डालेंगे। ये काम शायद अब ज़्यादा देर ना चले।